हेलो फ्रेंड्स, माय सेल्फ मनीष कुमार नायक। होप यू ऑल आर डूइंग गुड। सो इन दिस पेंडेमिक सिचुएशन प्लीज बी केयरफुल। ओके, सो लेट्स स्टार्ट द पार्ट 5 ऑफ द जनरल साइज एमसीक्यू सीरीज। सो फर्स्ट ऑफ ऑल पार्ट 4 क्विज आंसर्स आर लाइक 10th क्वेश्चन इज आयोडीन टेस्ट इज यूज्ड टू डिटेक्ट ए प्रोटीन बी फैट सी कोलेस्ट्रॉल और डी कार्बोहाइड्रेट। सो आंसर इज डी कार्बोहाइड्रेट। सी हियर ग्लूकोज इज मिक्सड विथ आयोडीन सॉल्यूशन, नो कलर चेंज। स्टार्च दैट इज कार्बोहाइड्रेट मिक्सड विथ आयोडीन सॉल्यूशन, कलर चेंज टू ब्लू कलर। ओके, सो ऑल वी हैड डन इन दिस एक्सपेरिमेंट इन अवर 9th और 10th क्लासेस लाइक दैट ओनली। सो दिस एक्सपेरिमेंट आल्सो आर अप टू 10th क्लास वी आर डूइंग। So important in food test. Now 11th question, which of the following is used in pencils? So answer is D graphite. So this tip, everybody is familiar with this tip. So this tip is made up of what? Graphite. Now 12th question is the rusting of metal iron in air needs both. So for rusting of iron, what are the requirements? Oxygen and moisture, both are required for the rusting of metal iron. Now let's start our MCQ part. So 113th question, which of the following is the best conductor of electricity? Gold, silver, copper or iron? So our answer will be B, silver. Now 114th question, find the odd one. A, marble, B, chalk, C, limestone or D, slate lime. So answer will be D, slate lime. Here I had given the reason also why slate lime is calcium hydroxide while other three are calcium carbonate. 115th question, amides can be converted to amines by the reaction named. Okay, so what will be the answer? Perkin, Claisen, Hoffman or Claisen. So answer is C, Hoffman. Okay, now 116th question is the base used as an antacid is calcium hydroxide, barium hydroxide, magnesium hydroxide or silver hydroxide. So our answer is C, magnesium hydroxide. See here I had discussed the some compound name and their functional group. Very important guys, very very important this chart. Okay, so try to memorize it or already we had studied, but still go through it once. So alkene is having double bond with C double C. Okay, alkyne is a C triple bond C. Now alcohol is ROH. Ether is having ROR. Now aldehyde RCOH. Okay, and ketone is RCOR. And carboxylic acid is RCOOH. Ester is RCOOR and amine is RNH. Okay, HH or RNHR or RNRR. ठीक है, and amide is RCONHR. So try to remember this. Okay, very important. Now here one table I had provided. Now silver is having 6.8 into 10 power 7 mho. Okay, so this is the highest conductivity. Okay, of silver. Now here I had provided one definition also or explanation of antacid. So aluminium hydroxide, magnesium hydroxides are antacids used together to relieve heartburn, acid indigestion and upset stomach. Okay, so go through this full explanation.
117th question is a process which is not helpful in prevention of rusting of iron is A. Annealing, B. Applying grease, C. Galvanizing or D. Painting. So your answer is your annealing. Now 118th question is denaturated alcohol is a form of alcohol. B. Is unfit for drinking as it contains poisonous substances. C. Contains colored impurities or D. Is sweet to taste. So answer is B. Is unfit for drinking as it contains poisonous substances. Now 119th question is phenolics as pollutants can be removed from wastewater by use of A. Ion exchange resin technique, B. Electrolyte decomposition technique, C. Reverse osmosis method or D. Polymeric adsorbents. Okay, so answer is D. Polymeric adsorbents. But we are also using reverse osmosis method also. So nowadays we are using polymeric adsorbents, but before we are using reverse osmosis method also. Okay, so here both answers can be right. Now 120th question is metal reacts with oxygen to form A. Neutral oxides, B. Basic oxides, C. Acidic oxides or D. None of this. So metal react with oxygen to form B. Basic oxides. Okay. Now 121st, the metal used to build bridges is A. Gold, B. Silver, C. Platinum or D. Iron. So very easy question guys, this one. 122nd question, non-metallic oxides are acidic, basic, neutral or D, A and C. So answer will be D, A and C. 123rd question, rusting of iron can be prevented by alloying, painting, galvanizing or all of this. So our answer will be all of this. Now 124th question is which of the following is a good conductor of heat and electricity. ठीक है, दोनों के good conductor हो तो A is graphite, B is oxygen, C is chlorine or D is nitrogen. So answer is A, graphite. 125th question, metals are A, malleable, B, ductile, C, none or D, both. So our answer will be D, both. 126th question, metals can be obtained economically from minerals, ores, earth crust or none of the above. So answer is B, ores. 127th question, which of the following have low melting and boiling point. ठीक है, इनमें से किसका सबसे लो मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट है. फॉस्फोरस, सोडियम, आयरन और डी ए एंड बी. सो योर आंसर इज डी, ए एंड बी. बोथ फॉस्फोरस एंड सोडियम हैव लो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स. 129th question is ब्रास कंटेंस. Okay, so as I told you before also that nowadays examiners are giving the alloy and name and they will ask you the composition. So here brass is an alloy, okay, and composition he is asking. So answer, what is the answer here? A, copper zinc, B, copper tin, C, copper silver or D, copper and nickel. So answer is A, copper and zinc. See, brass is look like this. Okay, and in Hindi we are calling it as pital. Okay, now which is the purest commercial form of iron? Okay, A, pig iron, B, steel, C, stainless steel or D, wrought iron. So our answer is
डी रॉट आयरन. ओके, रॉट आयरन इज द प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कमर्शियल, प्योरेस्ट कमर्शियल फॉर्म ऑफ आयरन. ओके, सो हियर आई हैड शोन द क्लासिफिकेशन हाउ आयरन ओर इज कन्वर्टेड टू पिक आयरन एंड रॉट आयरन. ओके, सो फर्स्ट आयरन ओर, देन वी प्रोसेस इट इन ब्लास्ट फर्नेंस. ओके, समटाइम्स द क्वेश्चन एग्जामिनर विल आस्क दिस फर्नेंस नेम ऑल्सो. सो आयरन विल बी प्रोसेस्ड इन ब्लास्ट फर्नेंस एंड इट विल गिव यू द पिग आयरन. ओके, पिग आयरन कंटेंस गुड अमाउंट ऑफ कार्बन ऑल्सो. ओके, सो आफ्टर दैट प्रोसेसिंग इन कपोला फर्नेंस इट विल गिव यू द कास्ट आयरन. ओके, एंड प्रोसेसिंग दिस पिग आयरन इन द पडलिंग फर्नेंस. ओके, सो पडलिंग फर्नेस यू विल गेट द रॉट आयरन, दैट इज प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ आयरन. प्योरेस्ट फॉर्म आयरन मीन्स इट विल कंटेन वेरी लेस अमाउंट ऑफ कार्बन एंड अदर इम्प्योरिटीज. ओके, एंड थर्ड, वेन यू इन द पिग आयरन इज प्रोसेस इन बीस्मर कन्वर्टर और ओपन हार्थ फर्नेस और इलेक्ट्रिक फर्नेस और बेसिक ऑक्सीजन प्रोसेस, सो यू विल गेट द स्टील हीयर. ओके, सो फॉर डिफरेंट आयरन एंड स्टील वी आर यूजिंग डिफरेंट टाइप्स ऑफ फर्नेसेज. ओके, सो ट्राई टू मेमोराइज दिस. ओके, सो 130th क्वेश्चन इज इन गैल्वेनाइजेशन आयरन इज कोटेड विथ. सो मेनी टाइम्स एग्जामिनर हैज आस्क्ड दिस क्वेश्चन. सो आंसर इज बी, जिंक. नाउ 131st क्वेश्चन, विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज ऑल्सो नोन एज सॉल्यूशन. ए कंपाउंड, ए होमोजीनस मिक्सचर, ए हेट्रोजीनस मिक्सचर और ए सस्पेंशन. सो हियर आंसर इज बी, होमोजीनस मिक्सचर. नाउ 132nd क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग मेटल्स बर्न विथ ए वाइट डेजलिंग लाइट विथ ऑक्सीजन. ओके, सो आंसर इज सी, मैग्नीशियम. यू कैन सी हियर हाउ द मैग्नीशियम स्ट्रिप इज बर्निंग इन एयर ऑक्सीजन. ओके, 133rd क्वेश्चन, H2O इज एन एसिडिक ऑक्साइड, ए बेसिक ऑक्साइड, ए न्यूट्रल ऑक्साइड और एन एम्फोटेरिक ऑक्साइड. सो आंसर इज ए न्यूट्रल ऑक्साइड. ऑलरेडी आई डिस्कस्ड इन वन ऑफ द चार्ट्स बिफोर, H2O has pH value of approx 7. ओके, सो इट इज न्यूट्रल ऑक्साइड. नेक्स्ट क्वेश्चन इज 134. नाउ रिडक्शन ऑफ नाइट्रेट्स टू एमोनिया कैन बी अचीव्ड थ्रू वन ऑफ द फॉलोइंग मेथड्स. ए इन एल्कलाइन मीडियम यूजिंग डेवरडास अलॉय, बी इन न्यूट्रल मीडियम यूजिंग डेवरडास अलॉय, सी इन एसिडिक मीडियम यूजिंग डेवरडास अलॉय और डी इन न्यूट्रल मीडियम यूजिंग क्यूप्रिक ऑक्साइड. ओके, रिडक्शन ऑफ नाइट्रेट्स टू एमोनिया. ओके, सो आंसर विल बी ए, इन एल्कलाइन मीडियम यूजिंग डेवरडास अलॉय. ओके, नाउ यू ट्राई टू रिमेंबर व्हाट इज डेवरडास अलॉय. डेवरडास अलॉय इज अलॉय ऑफ एल्यूमिनियम, कॉपर एंड जिंक. ओके, नाउ 135th क्वेश्चन, द मोस्ट अफेक्टेड सल्फर कंटेनिंग एमिनो एसिड बाय पैन इज ए सिस्टीन, बी मिथोनिन, सी प्रोलिन और डी ग्लोब्यूलिन. सो आवर आंसर इज सिस्टीन. नाउ 136th क्वेश्चन, द कॉन्सेप्ट ऑफ टिश्यू कल्चर वॉज इंट्रोड्यूस्ड बाय हाफ मिस्टर हैंस्टाइन और हैबरलैंड डी हैनिंग. सो हियर आंसर इज अवर सी, हैबरलैंड. नाउ 137th क्वेश्चन इज बीक इज फॉर्म्ड बाय. तो बीक किससे बनता है? बीक मीन्स वो चिड़िया का चोंच नहीं होता है, वो चिड़िया का चोंच या फिर बतख का चोंच है ना. तो ए चीक्स, बी जॉस, सी टीथ और डी नन. सो आंसर इज हियर नन. क्यों? बीक्स आर मेड ऑफ बोन एंड कैरेटिन. ओके, अब कैरेटिन क्या होता है? कैरेटिन बहुत इम्पॉर्टेंट थिंग है. सो कैरेटिन विच इज ए कंपोनेंट ऑफ ह्यूमन फिंगर नेल्स एंड हेयर ग्रोस कंटिन्यूसली इन द बीक्स ऑफ बर्ड्स. ठीक है,
138 पिन्ना एक्सटर्नल ईयर इज प्रेजेंट इन ए एम्फीबियन, बी फिश, सी मैमल और डी रेप्टाइल। तो एक्सटर्नल ईयर किसमें प्रेजेंट होता है? मैमल में। सो वी आर मैमल्स। ओके ओके, नाउ हियर यू कैन सी वन एनिमेशन। ओके, सी हियर द एनिमेशन हाउ द साउंड वेव्स आर कमिंग इन योर ईयर। ओके, नाउ दिस इज द एक्सटर्नल, नाउ गोइंग टू द डक्ट एंड दिस इज द ईयर ड्रम एंड दिस कोक्लिया एंड यू हियर द साउंड। ओके, गोइंग टू द नर्व सेक्शन। सो ए मेडिकल टर्म फॉर द आउटर ईयर इज द ऑरिकल और पिन्ना। द आउटर ईयर इज मेड अप ऑफ कार्टिलेज एंड स्किन। देर आर थ्री डिफरेंट पार्ट्स ऑफ टू द आउटर ईयर, द ट्रैगस, हेलिक्स एंड द लोब्यूल। द ईयर कैनाल स्टार्ट एट द आउटर ईयर एंड एंड्स एट द ईयर ड्रम। ओके गाइज, होप यू यू अंडरस्टूड हाउ यू आर लिसनिंग। ओके, नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच ऑफ द फॉलोइंग कुड बी फाउंड इन बोथ द न्यूक्लियस एंड द साइटोप्लाज्म। ओके, क्वेश्चन सॉरी ऑप्शंस आर ए न्यूक्लियस, बी राइबोसोम्स, सी आरएनए और बोथ आरएनए एंड राइबोसोम्स। सो इफ यू नो द फुल फॉर्म ऑफ आरएनए प्लीज कमेंट इन द कमेंट सेक्शन। ओके, सो हियर आंसर इज डी, बोथ आरएनए एंड राइबोसोम्स। दोनों में आपका मीन्स क्या, विच ऑफ द फॉलोइंग कुड बी फाउंड इन बोथ न्यूक्लियस एंड साइटोप्लाज्म। ओके, सो न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म में कौन सा, आरएनए और राइबोसोम्स दोनों मिलते हैं। नाउ 140th क्वेश्चन इज द एक्सचेंज ऑफ गैसेस O2 एंड CO2 इन ए मैमल टेक्स प्लेस इन ए ट्रैकिया, बी ब्रोकिन एंड और सी ब्रोंकियोल और डी एल्वियोली। ओके, सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिस वन, सो आंसर इज डी एल्वियोली। ओके, नाउ 141st क्वेश्चन एंड इन एन एरोबिक रेस्पिरेशन ए ऑक्सीजन इज टेकन इन, बी कार्बन डाइऑक्साइड इज टेकन इन, सी ऑक्सीजन इज गिवन आउट और डी कार्बन डाइऑक्साइड इज गिवन आउट। सो हियर आंसर इज डी, कार्बन डाइऑक्साइड इज गिवन आउट इन एन एरोबिक रेस्पिरेशन। नाउ 142nd क्वेश्चन, ह्यूमन रेड ब्लड सेल्स ट्रांसपोर्ट ए ऑक्सीजन, बी डिजॉल्व्ड फूड, सी हॉर्मोन्स और डी एंटीबॉडीज। सो हियर आंसर इज ए, हियर आंसर इज ए ऑक्सीजन। ओके, सो हियर यू कैन सी इन दिस डायग्राम हाउ द एल्वियोली और लुक्स लाइक। ओके, सो हियर दिस इज योर लंग। ओके, नाउ दिस आर द ब्रांचेस एंड सम स्मॉल अटैच्ड सीट्स टाइप आर देयर, सो इट लुक्स लाइक दिस एंड दिस इज यूज्ड फॉर, दिस आर नोन एज एल्वियोली एंड इट इज यूज्ड इन द एक्सचेंज ऑफ ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड इन द ब्लड स्ट्रीम। ओके, नाउ हियर सम कॉम्पोनेंट्स ऑफ ब्लड्स आर देयर। सो ब्लड्स आर मेड अप ऑफ मोस्टली प्लाज्मा, वाइट ब्लड सेल्स, प्लेटलेट्स एंड रेड ब्लड सेल्स। ओके, दिस फोर कॉम्पोनेंट्स आर देयर इन अवर ब्लड। सो प्लाज्मा इज 55% मेड अप ऑफ मोस्टली ऑफ वाटर, ठीक है, एंड वाइट ब्लड सेल्स लेस देन 1% फाइट इन्फेक्शन, ठीक है। आपके अंदर जो ब्लड होता है उसमें वाइट ब्लड सेल भी क्या किस में हेल्प करता है, इन्फेक्शन फाइट करने में, और इसका बायोलॉजिकल नेम क्या है, ल्यूकोसाइट। देन प्लेटलेट्स लेस देन 1% आपके बॉडी में, ब्लड में लेस देन 1% रहता है, और ये किसके काम आता है, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। एंड रेड ब्लड सेल्स बायोलॉजिकल नेम इज इराइथ्रोसाइट, 40% रहता है आपके ब्लड में और इट कैरीज ऑक्सीजन टू द टिश्यूज। ओके, हियर यू कैन सी द स्मॉल पिक्चर, 55% प्लाज्मा होता है जो कि वाटर होता है मोस्टली, 1% आपका वाइट ब्लड सेल्स होता है और प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। वाइट ब्लड सेल्स आपका क्या होता है, इन्फेक्शन से फाइट करने के काम आता है, और प्लेटलेट्स क्या होता है,
क्लॉटिंग ऑफ ब्लड के काम आता है, ठीक है, खून का थक्का जो होता है ना कटने पे, उसी को बोलते हैं क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। एंड 44% आपका रेड ब्लड सेल्स होता है जो कि ऑक्सीजन कैरी करता है, ठीक है। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड दिस टर्म्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। व्हाट इज द बायोलॉजिकल नेम ऑफ व्हाइट ब्लड सेल्स? ल्यूकोसाइट्स। एंड व्हाट इज द बायोलॉजिकल नेम ऑफ रेड ब्लड सेल्स? दैट इज इराइथ्रोसाइट। So we are done with our MCQ part. Now let's see the booster charts. So today I provided the booster chart of respiratory organs of some animals. Okay. So lungs किसका respiratory organ है? Sorry. Reptiles like lizards, mammals like man, camel, cattle, etc. इनका जो respiratory organ क्या है? Lungs है। स्किन किसका रेस्पिरेटरी ऑर्गन है? फ्रॉग, अर्थवर्म एंड लीचेस। ओके, देन गिल्स आर रेस्पिरेटरी ऑर्गन ऑफ फिश, टेडपोल्स एंड प्रॉन्स। ट्रैकिया इज द रेस्पिरेटरी ऑर्गन ऑफ इंसेक्ट्स, सेंटीपीडीज एंड मिलीपीडीज। ओके, सो लाइक दैट। नाउ सेवेंथ इज इंपॉर्टेंट, एयर ब्लैडर इज द रेस्पिरेटरी ऑर्गन ऑफ लंग फिश एंड बॉनी फिश। ओके, so try to remember this important 4-5 respiratory organ and their animal name. Okay, so next is, okay, so next is very important. Okay, so one of the most important for biology topic for the competitive exams. Okay, so name of the digestive juice. Saliva is the name of the digestive juice, and name of the enzyme is ptyalin. Okay, so these are the digestion of food. Okay, कौन सा enzyme help करता है, ठीक है, और end product क्या होता है, शुरुआत कौन सा product से होता है, end कौन सा product में होता है, एंजाइम और डाइजेस्टिव जूस से रिएक्ट करने के बाद, ठीक है, तो ये पूछता है एक्चुअली एग्ज़ाम में। तो जैसे इंटेस्टाइनल जूस है, ठीक है, तो इंटेस्टाइनल जूस में क्या क्या आता है? नेम ऑफ द एंजाइम्स, सुक्रेज, दैट इज ऑल्सो नोन एज इन्वर्टेज, माल्टेज एंड लैक्टेज। ओके, और ये सब्सट्रेट क्या क्या होता है इसमें जिससे रिएक्ट करे, जिसको रिएक्ट करेगा? ये सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज, और एंड प्रोडक्ट क्या रहेगा? ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और ग्लैक्टोज। ओके, नाउ गैस्ट्रिक जूस, नाउ व्हाट आर द गैस्ट्रिक जूस? पेप्सिन एंड रेनिन, ठीक है। सब्सट्रेट क्या है? प्रोटीन और सीजिन, एंड आपका एंड प्रोडक्ट क्या है? पेप्टॉन्स, कैल्शियम सीजनेट। वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट, पेनक्रियाटिक जूस में क्या क्या आता है एंजाइम्स में? ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन एंड कार्बोक्सी पेप्टीडेस, ठीक है। इसमें सब्सट्रेट क्या क्या होता है? प्रोटीन्स, पेप्टाइड्स। ओके, सो इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एक्चुअली गाइस दिस ये है, ये सलाइवा इम्पॉर्टेंट है। सलाइवा में एंजाइम्स कौन से यूज़ होते हैं ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। फिर इंस्टेंटाइनस में कौन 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 से एंजाइम्स यूज़ होते हैं? सुक्रोज। और इसमें इम्पॉर्टेंट ये है कि सब्सट्रेट क्या होता है और ये एंड प्रोडक्ट क्या होता है, ठीक है। जैसे सुक्रोज ग्लूकोज, माल्टोज फ्रुक्टोज एंड लैक्टोज इज ग्लैक्टोज। ओके, नाउ गैस्ट्रिक जूस में एंजाइम्स इम्पॉर्टेंट है पेप्सिन और रेनिन, ठीक है। गैस्ट्रिक में क्या क्या गैस्ट्रिक जूस में इम्पॉर्टेंट है? पेप्सिन और रेनिन, ठीक है। सो नाउ इट्स क्विज टाइम। सो 13th क्वेश्चन ऑफ आवर क्विज इज, द लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर ड्रॉपलेट्स इज कॉल्ड, वेरी नाइस क्वेश्चन एक्चुअली, ए ग्यूटेशन, बी इवेपोरेशन, सी ब्लीडिंग, डी ट्रांसपिरेशन। 14th क्वेश्चन इज, हाइड्रोजन वॉज डिस्कवर्ड बाई, ए बॉयल, बी चार्ल्स, सी कैवेंडिस और डी प्रिस्टली। नाउ 15th क्वेश्चन इज, प्रोसेस थ्रू विच प्लांट्स रिप्रोड्यूस, ए कंडेंसेशन, बी एटिंग, सी इवेपोरेशन और डी पॉलीनेशन। ओके, सो आई विल प्रोवाइड द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस एमसीक्यू सीरीज। ओके, सो होप यू गाइज लाइक द लेक्चर,
Okay, so if you like, then please click on the like button and subscribe the channel so that you can get the updates of the new videos and next part of the MCQ series. Okay, thanks and bye.